हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग। आज मैं आपको इटालियन ट्रेन्स का टूर कराता हूँ। ये ट्रेन्स आप देखें, इस तरह की लुक है। ब्लू सीट्स हैं, सोफ़ा सीट्स हैं, बड़ी कंफर्टेबल। और ये रीजनल ट्रेन है, एक रीजन से दूसरे रीजन जाती हैं। लॉन्ग डिस्टेंस के लिए नहीं है। इनमें आपको बर्थ नज़र नहीं आएंगे जो पाकिस्तान में होते हैं। और प्लस ये देखें सीट, और ये इसकी जो है बिन्स हैं, इधर ये आपको बिन्स मिल जाती हैं। और ये 220 to 30 वोल्ट चार्जिंग के लिए आपको सॉकेट मिल जाती हैं। और ये डबल डेकर ट्रेन है, नीचे भी इसके ऐसे ही सीट्स हैं। और मैं ऊपर वाले पोर्शन में बैठा हुआ हूँ, तो इसलिए ये थोड़ा सा बैंड है यहाँ से ना। अदरवाइज़ जो नीचे वाला पोर्शन है उधर ये कंप्लीट मिरर जो है बाहर का बड़ा ज़बरदस्त व्यू देता है। तो ये देखें आप। और इंटरनली एयर कंडीशनड हैं ये, इसके एयर कंडीशन की वो है विंडोज़ हैं, यहाँ से आपको हवा आ रही है, ये देखें आप, बड़ी ज़बरदस्त। और इस